अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ राजा नोमी और आप देख रहे हैं नोमी टेक्निकल ऑफिशियल। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी वॉशिंग मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ दे रही है या आप कपड़े डालते हैं तो वॉशिंग मशीन रुक जाती है आवाज़ देते हुए या चलती रहती है और आवाज़ बहुत ज़्यादा दे रही है, तो उसकी दोनों ही वजह दो वजह होती हैं। दोनों वजह ही मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा। दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। दोस्तों, जो आप ऐसे वॉशिंग मशीन ओपन करेंगे तो आपको सामने वो जो है पुली नुमा कैमरा नज़र आ रहा होगा, जो कि मोटर के आपको ऊपर ऑन होता है और वॉशिंग मशीन चलती है जिससे आपके कपड़े वॉश होते हैं। तो आपने क्या करना है, सिंपली आपने इसको ओपन करना है। इससे आपने ये जो इसकी ओपन करने वाली जगह बनी हुई जैसे इसको ओपन करना है। दोस्तों, ये आपने ओपन करना है। इसके बाद आपने क्या करना है, ये जो पेज आपको नज़र आ रहा है आपने इसको खोलना है। दोस्तों, इसको खोलने के बाद आपने इसको ऊपर उठाना है। ऐसे इजी ये ऊपर उठ जाएगा। इसको अपने उठा के बाहर निकाल देना है। तो देखें, जैसे कि हमें मालूम था जो जिसकी आवाज़ आ रही थी, ये अंदर इसके ये देख लें, ये सिक्के पड़े हुए हैं, ये कचरा देख लें आप, ये जिसकी वजह से ये जो वाशर होती है, ये जो गिरी हुई है, ये इसके ऊपर यहाँ पर आती है। इस कचरे की वजह से ये देखें इसमें ये आवाज़ पैदा हो रही थी जी, जिसकी वजह से ये जाम भी हो सकता है। अगर ये एक जगह फंस जाए तो ये आपका रूटर जाम हो सकता है। तो वॉशिंग मशीन नीचे से मोटर तो चल रही होती है पर वॉशिंग मशीन रन नहीं होती और कपड़े वॉश नहीं होते आपके। दोस्तों, अगर एक तो ये हो गया, दूसरी अगर आपको ये भी क्लियर है और आप फिर भी आपकी आवाज़ आ रही है, ये जो आवाज़ आ रही है ऐसी आवाज़ आ रही है आपकी, और जब आप कपड़े डालते हैं और ये जो आपकी पुली है वो रुक जाती है, तो इसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। अभी फिर भी आवाज़ आ रही है तो आपने इसको ओपन करना है इधर से। ये आपने 3 पेज खोले और ये आप इसको नीचे उतारेंगे तो ये ओपन हो जाएगा आपका। तो दोस्तों, अभी जो आवाज़ आ रही थी, वो आवाज़ जो अभी आ रही थी वो इस रूटर की है, इस रूटर की, वो इस रूटर की आवाज़ है। तो इसको आपने चेंज करना होगा। इधर से आप बेल्ट भी चेक कर सकते हैं, बेल्ट इसका ओके है। तो ये जो आवाज़ आ रही थी ये इस रूटर की है, इस रूटर की आवाज़ है। तो आपको फिर ये रूटर चेंज करना पड़ेगा।